क्वेश्चन अब ए तथा बी किसी क्षमता का ए तथा बी की क्षमता का अनुपात 3:4 है तथा ए किसी काम को 12 दिन में पूरा करता है, बी उसी काम को करने में कितना समय लगाएगा। तो अब देख लो ए तथा बी की क्षमता का अनुपात कितना है 3:4। तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा 4:3, उल्टा हो जाएगा। आगे क्या बोल रहा है ए किसी काम को 12 दिन में पूरा करता है, समय कितना है 4 और क्वेश्चन वाले कितना बोल जाएगा 12 दिन, तो कितने गुणा पर है 3 गुणा पे, ठीक है। तो बी उसी काम को करने में कितना समय लगाएगा, तो उसी काम को करने में बी कितना समय लगाएगा, ये 3 गुणा पे है, ये भी 3 गुणा पे होगा, तो ये जो है 9 दिन। तो बी उसी काम को करने में 9 दिन में उसी काम को पूरा